नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों आज जो हम बात करने वाले हैं, सर्दी खांसी बुखार अगर है, जुकाम हो गई है तो आप लोगों को क्या करना चाहिए। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब दोस्त मेरे तुरंत और जल्दी कीजिएगा, क्योंकि नॉलेजफुल जानकारी इस चैनल के माध्यम से मिलती है और हमेशा आप लोगों को मिलती रहेगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बेगर टाइम नष्ट किए हुए। आप लोग वीडियो को देखते हैं लेकिन स्किप करके नहीं देखना है, पूरा वीडियो को देखना है तो आप लोग को अंदाज जो है सुंदर और अच्छा नॉलेज मिलेगी। दोस्तों कभी भी अगर आप लोगों को सर्दी जुकाम बुखार जैसा महसूस हो रही है तो सबसे पहले एक चीज जरूर करना चाहिए। सुबह के समय में लेटरिन बाथरूम से आना है, मुंह हाथ धो लेना है, उसके बाद में गुड़ का जो है चाय जरूर पीना चाहिए। गुड़ का जो लोग चाय पीते हैं सुबह के समय में, उन लोगों को सर्दी खांसी जुकाम बुखार जो है उनकी अंत हो जाती है। और सीना रेस्ट गोली जो होती है मेडिकल के दुकान से लेकर के, मेडिकल से जो है लेकर के सुबह शाम खाना है, आप लोगों को सर्दी खांसी जुकाम बुखार तुरंत ठीक हो जाएगी। ये जब गोली नहीं मिल रहा है तो आप लोग को निसी प्लस हो गया, इसको जो है सुबह शाम खाना शुरू कर देना है। अगर आप लोग ऐसा करते हैं तो आप लोग को जो है ये सब सर्दी खांसी जुकाम बुखार ठीक होगी। अगर ये नहीं मिला है तो सुबह शाम कालपोल एक एक खाइए। अगर आप लोग ऐसे करते हैं तो कोई प्रकार की दिक्कत नहीं होगी, शरीर से सर्दी जुकाम बुखार ठीक हो जाएगा। और तुलसी पत्ता डाल करके, अदरक डाल करके थोड़ा सा, और गुड़ का चाय जरूर पीना चाहिए। अगर सुबह शाम ऐसे करते हैं तो आप लोग को सर्दी खांसी जुकाम बुखार तुरंत ठीक हो जाएगी। लेकिन एक काम और करना है कि ठंडा सामान नहीं खाना है। दोस्तों ये वीडियो नॉलेजफुल लगी होगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब दोस्त मेरे तुरंत और जल्दी कीजिएगा, क्योंकि ऐसा ही कंटेंट आप लोग को इस चैनल के माध्यम से मिलता है और हमेशा मिलता रहेगा। थैंक यू दोस्तों।